ये सर्दी में खांसी हो जाती है, मुझे भी खांसी हो रही है, कफ वाली खांसी। तो इसके लिए मैंने ये 1 गिलास पानी डाला है इसमें, और इसके लिए अदरक लिया है मैंने, दालचीनी और शहद। अब हम ये दालचीनी को हमने धो लिया है, धो के हम इसे इसमें कूटेंगे इनाम दस्ता में। आप बारीक बारीक भी काट सकते हैं, मैं ये कूट रही हूँ। देखिए, इसमें आप तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं, और आप इसे 2 दिन पीजिए, आपकी ये खांसी ठीक हो जाएगी। इसे खूब अच्छी तरह से बरी कीजिए। और देखिए मेरा ये पानी बॉयल हो गया, और शहद है ना, जब ये बॉयल हो जाएगा छान के फिर उसमें शहद मिलाना है। अब इसे हम इसमें पानी डाल के देखिए इसे उबालेंगे खूब अच्छी तरह से। 1 गिलास का पानी आधा रह जाए। देखिए बॉईल करेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारा ये पानी देखिए बॉईल खूब हो रहा है। दालचीनी भी हमने डाल दी है इसमें, अदरक, और इसमें हम ये शहद डालेंगे आधी चम्मच। इसमें हमने देखिए शहद डाल दिया। अब इसे बॉईल होने देंगे। ये बोलते बोलते आधा गिलास पानी रह जाए। आप इसमें तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं, लौंग और काली मिर्च भी डाल सकते हैं, और आप इसे 2 दिन पीजिए। आपका ये कफ है ना, खांसी कफ ठीक हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, हमारा ये रेडी हो गया। अब इसे हम गैस बंद कर देंगे, और इसे हम छन्नी में कप में छान लेंगे, और थोड़ा गरम गरम आराम से पिएंगे। फिर इसके बाद आप पानी मत पीजिए, इसे ही 1 घंटे 2 घंटे बाद पानी पिए। अब इसे हम जब छान लेंगे, देखिए इसका कलर भी बदल गया है। देखिए अब इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसमें फिर दोबारा से हम बना लेंगे। देखिए मेरा 1 गिलास पानी था, ये वाला मैंने 1 गिलास पानी डाला था, और देखिए चौथाई भाग मेरा रह गया। अब इसे हम गुनगुना करके पिएंगे, थोड़ा थोड़ा गुनगुना करके, जैसे चाय पीते हैं इस तरीके से पिएंगे। फ्रेंड, ये मेरा खांसी का कफ का जूस तैयार हो गया, अदरक का, दालचीनी का और शहद का।